अब ये 3 तारें इस तरफ से और ये 2 तारें इधर से आ रही हैं। इनको जोड़कर हम सीरीज से चेक कर लेंगे कि भाई इसमें करंट आ गया कि नहीं आया, ठीक है। वरना इसका सही रिपेयरिंग जो है, ये पूरा कॉइल इसको दोबारा वाइंड करना है। बहरहाल अभी हम चाहते हैं कि भाई कम ख़र्चे में हो जाए और जुगाड़ी तरीके से हो जाए। ये मैं काट देता हूँ और ये भी काट देता हूँ, ठीक है। इनको आपस में जोड़ के, बल्कि पांचों को आपस में जोड़ के इसको सोल्ड करना है।